इस बीच गिरफ्तारी से पहले डॉक्टर प्रवीण सोनी ने हमारे संवाददाता से बात की है। क्या कहा है वो पक्ष भी आपको सुनाते हैं। डॉक्टर प्रवीण सोनी हमारे साथ हैं, जो कि बहुत सीनियर डॉक्टर हैं यहाँ के परासिया ब्लॉक के। सर, कई सवाल खड़े हो रहे हैं। पहले तो ये चीज निकलकर सामने आ गई है, पूरे प्रदेश में सिरप को बैन कर दिया है क्योंकि इस सिरप में डाइएथिलीन ग्लाइकोल पाया गया है 48.6%। पेपर की न्यूज़ के हिसाब से मेरे को जानकारी मिली। हमारे पास रिपोर्ट है जिसमें ये पाया गया है। अच्छा, दूसरी चीज ये आ रही है कि ये दवा इत्तेफाक कहें, सहयोग कहें, जो भी कहें, आपके द्वारा ही सबसे ज्यादा लिखी गई है। 5 पर्चे हमारे पास हैं। कोल्ड ड्रिप कहना सही है, ठीक है कि मेरे द्वारा लिखी गई। अब जब है तो है, उसमें कोई बात ही नहीं है। और आपकी क्लिनिक के बगल में ही आपका मेडिकल स्टोर है जिसकी प्रोप्राइटर आपकी पत्नी है, वहीं से सबसे ज्यादा बिकी है। सामने से भी बिकी है। 3 मेडिकल स्टोर हैं, इसको मिला के 2 मेडिकल स्टोर हैं। हम लोग किसी को कभी कुछ नहीं बोलते कि कहाँ से लाएगा कहाँ से नहीं लाएगा, ठीक है। लेकिन आपका एक भतीजा है राजेश सोनी, जो इस दवा का डिस्ट्रीब्यूटर है। वो तो अलग व्यक्ति है, मैं कैसे बोल दूंगा मेरा भतीजा है। आपका सगा भतीजा है हमारे पास। भतीजा नहीं है। अच्छा, लेकिन आपका रिलेटिव रिश्तेदार है। रिश्तेदार है। क्या ये संयोग है या फिर एक पूरा चेन चल रहा था? डीलर आपका? ये कहना गलत है। कैसे है? ये कहना गलत है। उसके पास में 50 कंपनी की एजेंसी है, तो सारी की सारी दवाई मेरे यहाँ थोड़ी आ जाएगी। ठीक बात है। लेकिन और जो दूर दूर मेडिकल स्टोर हैं आपकी क्लिनिक के आसपास के अलावा, वहां पर ये दवा नहीं बिकती थी। ये कहना गलत है। सब जगह मिलती। ठाकुर साहब के सामने भी दवाई मिलती है वाली। ठाकुर साहब भी खुद दवा लिखते हैं ये वाली। अच्छा। और परासिया में अन्य जो छोटे छोटे भाई लोग हैं जो प्रैक्टिस करते हैं, उनके यहाँ पर भी ये दवाइयाँ मिलती होगी। अच्छा, एक सवाल सर, आप कितने साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं? मेरे को 38 साल हो गए। 38 साल। जब आपने ये दवा लिखी और पहले बच्चे अदनान की मौत हुई, फिर दूसरे की हुई होगी, फिर तीसरे की, तो चूंकि आपको, ठीक है, फार्मा कंपनी का काम है दवा बनाना, बट एक इतना अनुभव आपको है, तो आपको लगा नहीं कि इस दवा को लिखना बंद कर दें क्योंकि एक ही तरह के सिम्टम्स बच्चों में आ रहे हैं? मेरे द्वारा वहाँ पे 50-60 मरीज आते हैं, तो 50-60 के 50-60 लोगों को तो नहीं लिखी जाती। बहुत सारी दवाइयाँ एंटी कोल्ड सिरप रखे हैं जिनको लिखे जाते हैं। एक अकेले यही अकेला कोल्ड ड्रिप हो गया या नेस्टो प्लस हो गया, यही अकेला नहीं लिखा जाता। बाकी भी दवाइयाँ बहुत सारी लिखी जाती है। ऐसा तो कहना गलत है कि मैं कोल्ड ड्रिप को ज़्यादा प्यार करता हूँ, ये कहना गलत है। अच्छा, दूसरी बात ये कि इसमें अब जो रिपोर्ट आई है उसमें आया 48.6% डाइएथिलीन ग्लाइकोल मिला था, जो जहरीला है। ये आपके हिसाब से कितना बॉडी पे इफेक्ट डालता है, जानकारी के लिए? इस मॉलिक्यूल के बारे में मेरे को पहले कोई जानकारी नहीं थी, क्योंकि ये जो दवा बनाने के दौरान में उसको यूज़ किया जाता है, और जिसका कि उल्लेख आप कोई भी दवाई को उसमें निकाल के देख लीजिएगा, उसमें कहीं इथिलीन ग्लाइकोल वगैरह का यूज़ नहीं दिखता। और कितना मिलाते हैं ये कंपनी की हिडन पॉलिसी होगी। नहीं मिलाना चाहिए वैसे दवा। हिडन पॉलिसी है कि ग्लाइकोल नहीं मिलाना चाहिए। आप कोई भी नेट उठा लो, जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनी के एंटी कोल्ड बनते हैं या दूसरे कोल्ड एंटी कोल्ड बनते हैं, उसमें इथिलीन ग्लाइकोल का यूज़ होता है। हाँ, ये तो मतलब मेरे कि नेट के द्वारा मैंने बाद में देखा तो मुझे ये पता चला कि जो मल्टीनेशनल कंपनी के नाम नहीं लेना चाहता, उसमें भी ब्रांड, मतलब मैंने कि जो कम ज़्यादा परसेंटेज का रहता, वो कंपनी की, मतलब मैंने कि फार्मास्यूटिकल कंपनी का मामला है। इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि हम लोग बेसिक लेवल पे बैठे हैं। हमें ये नहीं मालूम कि किस कंपनी में कितना हिडन जिसमें जो कोई छुपा हुआ है, वो डाइल्यूएंट डिजॉल्वेंट जो भी यूज़ करते हो या कोई भी फार्मूलेशन को तैयार करने के लिए जो भी प्रोसेस लाते हैं, उसकी जानकारी डॉक्टर्स को तो नहीं रहती। एक और बड़ी खबर है, बड़ी अपडेट है। कफ सिरप से मौत पर एक्शन में केंद्र सरकार। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने बैठक बुलाई है। सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के साथ बैठक बुलाई गई है। प्रधान सचिवों, स्वास्थ्य सचिवों के साथ ये बैठक है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये बैठक होगी। तो बड़ी अपडेट हम आपको बता रहे हैं, केंद्र शासित प्रदेशों के साथ भी बैठक होगी, राज्यों के जो अधिकारी हैं उनके साथ भी बैठक होगी इस पूरे मामले में। इस बीच गिरफ्तारी से पहले डॉक्टर प्रवीण सोनी ने हमारे संवाददाता से बात की है। क्या कहा है वो पक्ष भी आपको सुनाते हैं।
डॉक्टर प्रवीण सोनी हमारे साथ हैं, जो कि बहुत सीनियर डॉक्टर हैं यहाँ के परासिया ब्लॉक के। सर, कई सवाल खड़े हो रहे हैं। पहले तो ये चीज निकलकर सामने आ गई है, पूरे प्रदेश में सिरप को बैन कर दिया है क्योंकि इस सिरप में डाइएथिलीन ग्लाइकोल पाया गया है 48.6%। पेपर की न्यूज़ के हिसाब से मेरे को जानकारी मिली। हमारे पास रिपोर्ट है जिसमें ये पाया गया है। अच्छा, दूसरी चीज ये आ रही है कि ये दवा इत्तेफाक कहें, संयोग कहें, जो भी कहें, आपके द्वारा ही सबसे ज्यादा लिखी गई है। 5 पर्चे हमारे पास हैं। कोल्ड ड्रिप कहना सही है, ठीक है कि मेरे द्वारा लिखी गई। अब जब है तो है, उसमें कोई बात ही नहीं है। और आपकी क्लिनिक के बगल में ही आपका मेडिकल स्टोर है जिसकी प्रोपराइटर आपकी पत्नी है, वहीं से सबसे ज्यादा बिकी है। सामने से भी बिकी हुए हैं। 3 मेडिकल स्टोर हैं, इसको मिला के 2 मेडिकल स्टोर हैं। हम लोग किसी को कभी कुछ नहीं बोलते कि कहाँ से लाएगा कहाँ से नहीं लाएगा, ठीक है। लेकिन आपका एक भतीजा है राजेश सोनी, जो इस दवा का डिस्ट्रीब्यूटर है। वो तो अलग व्यक्ति है, मैं कैसे बोल दूंगा मेरा भतीजा है। आपका सगा भतीजा है हमारे पास। भतीजा नहीं है, अच्छा, लेकिन आपका रिलेटिव रिश्तेदार है। रिश्तेदार है। क्या ये संयोग है या फिर एक पूरा चेन चल रहा था? डीलर आपका ये कहना गलत है। कैसे है? ये कहना गलत है। उसके पास में 50 कंपनी की एजेंसी है, तो सारी की सारी दवाई मेरे यहाँ थोड़ी आ जाएगी। ठीक बात है। लेकिन और जो दूर दूर मेडिकल स्टोर हैं आपकी क्लिनिक के आसपास के अलावा, वहां पर ये दवा नहीं बिकती थी। ये कहना गलत है। सब जगह मिलती। ठाकुर साहब के सामने भी दवाई मिलती है वाली। ठाकुर साहब भी खुद दवा लिखते हैं ये वाली। और परासिया में अन्य जो छोटे छोटे भाई लोग हैं जो प्रैक्टिस करते हैं, उनके यहाँ पर भी ये दवाइयाँ मिलती होगी। अच्छा, एक सवाल सर, आप कितने साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं? मेरे को 38 साल हो गए। 38 साल। जब आपने ये दवा लिखी और पहले बच्चे अदनान की मौत हुई, फिर दूसरे की हुई होगी, फिर तीसरे की, तो चूंकि आपको ठीक है फार्मा कंपनी का काम है दवा बनाना, बट एक इतना अनुभव आपको है, तो आपको लगा नहीं कि इस दवा को लिखना बंद कर दें क्योंकि एक ही तरह के सिम्टम्स बच्चों में आ रहे हैं? मेरे द्वारा वहाँ पे 50-60 मरीज आते हैं, तो 50-60 के 50-60 लोगों को तो नहीं लिखी जाती। बहुत सारी दवाइयाँ एंटी कोल्ड सिरप रखे हैं जिनको लिखे जाते हैं। एक अकेले यही अकेला कोल्ड ड्रिप हो गया या नेस्टो प्लस हो गया, यही अकेला नहीं लिखा जाता। बाकी भी दवाइयाँ बहुत सारी लिखी जाती है। ऐसा तो कहना गलत है कि मैं कोल्ड ड्रिप को ज़्यादा प्यार करता हूँ, ये कहना गलत है। अच्छा, दूसरी बात ये कि इसमें अब जो रिपोर्ट आई है उसमें आया 48.6% डाइएथिलीन ग्लाइकोल मिला था, जो जहरीला है। ये आपके हिसाब से कितना बॉडी पे इफेक्ट डालता है, जानकारी के लिए? इस मॉलिक्यूल के बारे में मेरे को पहले कोई जानकारी नहीं थी, क्योंकि ये जो दवा बनाने के दौरान में उसको यूज़ किया जाता है, और जिसका कि उल्लेख आप कोई भी दवाई को उसमें निकाल के देख लीजिएगा, उसमें कहीं इथिलीन ग्लाइकोल वगैरह का यूज़ नहीं दिखता। और कितना मिलाते हैं ये कंपनी की हिडन पॉलिसी होगी। नहीं मिलाना चाहिए वैसे दवा। हिडन पॉलिसी है कि ग्लाइकोल नहीं मिलाना चाहिए। आप कोई भी नेट उठा लो, जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनी के एंटी कोल्ड बनते हैं या दूसरे कोल्ड एंटी कोल्ड बनते हैं, उसमें इथिलीन ग्लाइकोल का यूज़ होता है। हाँ, ये तो मतलब मेरे कि नेट के द्वारा मैंने बाद में देखा तो मुझे ये पता चला कि जो मल्टीनेशनल कंपनी के नाम नहीं लेना चाहता, उसमें भी ब्रांड मतलब मैंने कि जो कम ज़्यादा परसेंटेज का रहता, वो कंपनी की मतलब मैंने कि फार्मास्यूटिकल कंपनी का मामला है। इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि हम लोग बेसिक लेवल पे बैठे हैं। हमें ये नहीं मालूम कि किस कंपनी में कितना हिडन जिसमें जो कोई छुपा हुआ है, वो डाइल्यूएंट डिसॉल्वेंट जो भी यूज़ करते हो या कोई भी फार्मूलेशन को तैयार करने के लिए जो भी प्रोसेस लाते हैं, उसकी जानकारी डॉक्टर्स को तो नहीं रहती। पीछे एक और बड़ी खबर है, बड़ी अपडेट है। कफ सिरप से मौत पर एक्शन में केंद्र सरकार। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने बैठक बुलाई है। सभी राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के साथ बैठक बुलाई गई है। प्रधान सचिवों, स्वास्थ्य सचिवों के साथ ये बैठक है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये बैठक होगी। तो बड़ी अपडेट हम आपको बता रहे हैं, केंद्र शासित प्रदेशों के साथ भी बैठक होगी, राज्यों के जो अधिकारी हैं उनके साथ भी बैठक होगी इस पूरे मामले में।